हेलो, नमस्कार। खर्राटे जो व्यक्ति लेता है नींद में, पर वह खर्राटे उसे नहीं चुभते, पर दूसरों को ज़रूर चुभते हैं। वैसे ही जिद, गुस्सा, गलतियाँ, लालच, अपमान भी खर्राटे की तरह होते हैं। व्यक्ति खुद करता है तो उसे एहसास नहीं होता है, और दूसरे करते हैं तो खर्राटे की तरह चुभते हैं।